birthday, and on this occasion I want to recall a quotation by Mahatma Gandhi, that is, earth provides enough to satisfy every man's needs, but not every man's greed. So with these words, I will hand over the mic to Muskan Sharma to conduct the program. Yes, Muskan. A very good afternoon, everyone. Let me start this beautiful afternoon with a quote. Go green and make our earth a beautiful place to live. With these words, I'm Muskan Sharma. On behalf of Meyer College of Education, welcome you all where we are gathered for celebrating the Earth Day, that is 22nd of April. Happy Earth Day. Now I would like to call Ms. Nitika Chip to throw some light on today's program and formally welcome our resource person, Dr. Monica Bajaj, Deputy HOD, Meyer College of Education, and all our esteemed guests. Thank you. Good afternoon to all of you. On behalf of Meyer College of Education, I, Nitika Chip, student of B.Ed. first semester of UG department, extend a warm welcome to all of you on this event, Earth Day. Earth Day is a yearly occasion celebrated far and widely on 22nd April to show some support for environmental protection. The day aims Earth Day was celebrated in year of 1970 and afterward begins to celebrate every year on a global premise around 192 nations. The day aims at to raise awareness among the masses about the climate and global warming. This day inspires to act towards the protection of the environment and focuses on the need for conservation. And it demands immediate action to be taken to tackle the industrial pollution, oil spills, toxic waste disposal, and others. So 2021 marks as a 51 years of Earth Day. With this, in absentia, I extend a warm welcome to our worthy principal and director, Dr. Aditya Gupta, who is a powerful mentor, always full of energy and fresh as ever, capable to change and adapt abruptly, always full of life. I welcome you, sir. It is my proud privilege to welcome Dr. Mool Raj Sharma, HOD PG department, and Dr. Ronika Sharma, HOD UG department. They have always provided their constant support and guidance. I heartily welcome welcome Dr. Nishita Rana, Deputy HOD of PG department, and Dr. Monica Bajaj, Deputy HOD of UG department. I heartily welcome all the faculty members and students of Meyer College of Education for attending this event. With this, I extend my request to the resource person, Dr. Monica Bajaj, Deputy HOD of UG department, to throw some light on the topic biodegradable and non-biodegradable solid waste management. Ma'am, please come. Thank you. Thank you, Nitika. And good afternoon to everyone. So today is Earth Day, and as Nitika has said, we celebrate it on every year, right? This year the theme is Restore Our Earth. Restore Our Earth. Why we have taken this you can say theme? Because Earth is degrading at a very large speed, and we are not finding the material which we were like utilizing in our previous times. So that's why now there is an urgent need to just restore it. Now the theme you have given to me for speaking, that is how we can manage degradable and non-degradable waste. Now one thing is here, there is a difference between biodegradable and non-biodegradable waste. Waste in itself, it is a point that whatever the thing we are not in using it, that is known as waste, and from our household it is coming up on a large scale. The two types of waste, that is biodegradable, another one is non-biodegradable. First I talk about the non-biodegradable waste. This non-biodegradable waste is which cannot be degraded at its own.
right? For example, the plastic is the biggest concern for these days. This is find, you can say, we are utilizing plastic to a larger extent. In every household, you will see the plastic containers, plastic bottles, plastic material made up of plastics only. And you can just, you all have might be witnessing, if you keep one chair in the air, sunlight, it fades its color and slowly, just it's, you can say, thinning its surface. But it is not vanishing itself. It is not degrading itself. You just put it in on the soil, it will remain as it is, as it was. There will be no change in its, you can say, ki apne aap hi khatam ho jayegi. So that is the known biodegradable waste which is generating these days to a larger extent. How we can manage, one of the examples, like how we can manage this particular waste. Aap sabke gharon ke surrounding mein kahin na kahin raddi wala jarur hota hai. Am I right or wrong? Yes, ma'am. But whenever from our fridge bottle, suppose kharab ho gayi hai, what do we do with these refrigerator bottles or water bottles jo hum use karte hain, plastic bottles, if I say. What do we do? How many of you just give it to Raddiwala, or how many of you consider, okay, just let it be in the dustbin? Ma'am, see the dustbin. Yes, maximum of us think who will wait for the Raddiwala and just throw it in our dustbin. That is the best suitable way to degrade it from our point of view. It is not from every point of view. Those are giving it to Raddiwala. That thank you to all of them. So if we are throwing it in the dustbin, that is only creating the mess. Raddi, jahan se bhi aapka dustbin, if it will be thrown somewhere, the garbage, at some places the rag pickers, they will come and they will just pick the plastic bottles and they will take it along with them. But if it is not taken by rag pickers, then what will happen? It will be staying there for longer time and just creating pollution, not degrading itself automatically. So the best way is, whatever the resource which is not degradable at their own time, and it is not degradable by the nature, so better to give that material to the Raddiwala. That is the best possible way we can reduce the you can say amount of degradation in the environment. So for non-biodegradable material, one of the examples, the best, so we can say we are utilizing these days, that is plastic, and this is the biggest concern for the environment. It is giving pollution to each and every corner of the world. So better give plastic to the Raddiwala. This is the main point. Now, I supposed to speak on the solid waste management, and it was one of the strategy through composting and vermicomposting. The waste which is coming from our household, the waste which is coming basically from our kitchen. In each and every house, food banta hai ya nahi banta hai? Sabke ghar mein banta hai. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Without vegetables, how many of you take food? Without any like vegetable, you take chapati or rice. Aisa koi ghar hai? No, ma'am. Ashit, what you were saying? Sometimes we take with pickle when we don't have vegetable and other material. Yes, it happens only once or twice. I don't think for the whole week you take food without vegetables. But and you don't prepare. But pickle is also made up of vegetables. Yes, but that is okay. That is another form. So we will not considering pickle in this. But yes, if Ashit, if you take chapati with pickle only, that is not good for your health. So better to start taking vegetables every day. Right? Don't skip. And somehow, if you miss once or twice, that is okay. Sorry. Right? Now the thing is, every household, like these kinds of garbage comes from every home. I want to just share with you one video. You just observe it carefully. It is of around 6 to 7 minutes video. Maybe many of the environment education students have seen this, because I have shared them with them. So please just, I'm sharing the video with you people. Observe it carefully. I will ask small questions from that.
right? Okay, ma'am. Right. This is a video which is you can say captured from the Satyameva Jayate program. Might be you all people have seen this program. It is of 1 hour program, but I have taken only 7 to 26 second video for just showing how natural process goes on and how animals can help in doing the degradation of the waste. So please watch it carefully. बड़ा ताज्जुब होता है कि आप जानवरों का इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली दे आर द स्पेशल। दरअसल जानवरों से बेहतर ये काम कोई नहीं कर सकता, इसीलिए हम उन्हें काम पे लगाते हैं। वो कैसे? देखिए गाय। यस प्लीज वन थिंग, इज वीडियो क्लियर टू एवरीवन? यस मैम। यस मैम। यस मैम। वॉइस इज आल्सो क्लियर। यस मैम। यस मैम। के बारे में तो हम सब जानते हैं, गाय दूध देती है, पर 4-5 बछड़े पैदा करने के बाद जब गाय दूध देना बंद कर देती है तो लोग समझते हैं कि गाय बेकार हो गई है। इसी तरह लोग कचरे को भी बेकार समझते हैं, पर माइनस और माइनस के मिलने पर ही प्लस बनता है। बस इन दोनों चीजों को साथ में जोड़ने की जरूरत है। इसलिए हम सब्जी मार्केट से हर 4 घंटे में बचा हुआ माल उठाते हैं। कुदरत ने हर चीज के लिए वक्त दिया है, अगर उस वक्त के अंदर आप सही इस्तेमाल कर ले तो वो चीज बेकार नहीं रहती, उसमें से कुछ काम की चीज निकलती है। इसलिए हम अपने प्रोजेक्ट में गाय को अपॉइंट करते हैं, हर 35 किलो छिलकों के लिए एक गाय। उनका काम है इन सब्जियों के ताजे छिलकों को खाना, गोबर देना और फिर शेड में आराम करना, रिटायर्ड जिंदगी जीना। सिर्फ 8 घंटे में सारा कचरा घट के गोबर के रूप में 1/4 हो जाता है, और इस गोबर में काफी मात्रा में ईंधन वाली मीथेन गैस होती है। हम तुरंत गोबर को बायो डाइजेस्टर में डाल देते हैं, इसमें से मीथेन गैस निकल जाती है और हमें बिना मीथेन के गोबर का एक घोल मिलता है। इसको हम तुरंत केचुओं के हवाले कर देते हैं, केचुए उससे खा लेते हैं और उनके पेट से जो बाहर आता है उसे कहते हैं वर्मी कास्ट। ये दुनिया की सबसे बेहतरीन खाद होती है। दुनिया की सबसे बेहतरीन खाद, इसे ब्लैक गोल्ड या काला सोना भी कहा जाता है। खेती के लिए बहुत अच्छा है, अगर बैक्टीरिया वाले तरीके से खाद बनाएं तो इसमें 45 दिन लग जाते हैं। और यहाँ देखिए, सोमवार की सुबह 6 बजे माँ सब्जियां काटती है, 9 बजे गाड़ी आकर उसका बचा हुआ हिस्सा ले जाती है, 10:30 बजे हम वो गाय को दे देते हैं, शाम 6 बजे तक गोबर निकल आता है। बायो डाइजेस्टर में गोबर से मीथेन निकाल ली जाती है और उसका घोल बचता है, उसे केचुए खा लेते हैं, और तीसरे दिन सुबह तक यानी 72 घंटों से भी कम समय में ब्लैक गोल्ड मिल जाता है। खाद बनाने का ये दुनिया का सबसे तेज तरीका है, कोई मशीनें काम नहीं कर पाएगी, वो भी बिजली का इस्तेमाल किए बिना। देखिए आपके पास जो मोबाइल फोन है, चार्ज न करो तो बेकार है, टेक्नोलॉजी फेल हो जाती है, लेकिन गाय जो भी खाती है उसे एनर्जी बनाकर हमें देती है, और गाय को रोज चार्ज भी नहीं करना पड़ता। और दूसरे जानवरों का इस्तेमाल कैसे होता है, मसलन मुर्गियां क्या करती हैं? जो सड़ी गली चीजें गाय को नहीं दे सकते उसे हम सीधा कॉम्पोस्ट पिट में डाल देते हैं, पर वहाँ उसमें मैगेट्स पैदा हो जाते हैं। मैगेट्स मतलब वो छोटे-छोटे कीड़े? छोटे कीड़े। ये कीड़े मुर्गियों को बहुत पसंद है, चुन चुन के खा लेती है और बदले में अगले दिन सुबह बेहतरीन अंडे देती है। जो लोग कीड़ों को देखकर मुंह बनाते हैं वो अगले सुबह उन अंडों से बने ऑमलेट को बड़े मजे लेकर खाते हैं। दुनिया में ऐसी कोई मशीन नहीं बनी जो कीड़े खाए और अंडे दे। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। लेकिन हर चीज में जहाँ कुछ खूबियां होती हैं, वहाँ कुछ खामियां भी होती हैं। ओके। मुर्गियों के साथ एक परेशानी है, आप चाहे पूरा दिन उनसे काम ना लें, आराम करने दें, फिर भी वो रात को काम नहीं करेंगे। तो रात को कौन काम करता है? रात को हमें मेंढक को काम पर लगाना पड़ता है, और वो सिर्फ नाइट ड्यूटी ही करते हैं। कुदरत का करिश्मा है, एक दूसरे की कमी को पूरा कर देते हैं, ना तनख्वाह मांगते हैं, ना बोनस, ना यूनियन बनाते हैं, ना हड़ताल करते हैं, बस अपने अपने काम में लगे रहते हैं। सही है, सही है। तो मुझे बताइए कि ये बतखें क्या करती हैं? बतख का पसंदीदा खाना है मछलियाँ। अब मछली बाजार का कचरा म्युनिसिपैलिटी के लिए सरदर्द होता है, पर वही मछलियाँ बतख के लिए दावत है। तो अगर आप हर 3 घंटे में मछली बाजार का कचरा उठा के बतखों को दे दे तो ये तुरंत हजम कर लेंगी। 15-20 मिनट में सब कुछ सफाचट, और कचरा अगले दिन बतखों के खूबसूरत अंडों में तब्दील हो जाएगा। आमतौर पर बतखें हर महीने 8 से 10 अंडे देती हैं, लेकिन जब हम उन्हें मछलियों और दूसरे नॉनवेज की खुराक देते हैं तो 24-24 अंडे देना शुरू कर देती हैं।
and if I have 20 ducks, then multiplied by. हम हर 11 मादा पे एक नर बतख रखते हैं. Why 11 female and one male? हमें तो अंडों से मतलब है. एक ही नर बतख काफी है. तो ये जानवर आपके लिए बहुत अहमियत रखते हैं. They are the people doing. जी बिल्कुल. इनकी वजह से ही तो इतने बढ़िया नतीजे मिल रहे हैं. तो इस वक्त आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं? Yeah, right now I'm working with Coimbatore. फिलहाल कोयम्बतूर में काम चल रहा है. डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट एजेंसी के साथ हम 10 ग्राम पंचायतों का काम संभाल रहे हैं, जो एक म्युनिसिपैलिटी के बराबर है. एक गांव में तो मैं समझ सकता हूं कि ये हो सकता है, क्योंकि वहां पर छोटे पैमाने पे करना है. लेकिन अगर बड़े पैमाने पे करना है, जैसे किसी शहर में करना है, आपका जो तरीका, ये मुमकिन है? बड़ी म्युनिसिपैलिटियों की दिक्कत ये है कि शहरों में जगह कम होती है, पर हमें कचरे को 100 किलोमीटर दूर ले जाने की जरूरत है. ये काम हर वार्ड में होना चाहिए, इसलिए डिसेंट्रलाइज्ड मेथड अपनाना बहुत जरूरी है. छोटे छोटे स्तर पर करना चाहिए. डिसेंट्रलाइज्ड मेथड, लोग हजारों टन कचरे से एक साथ निपटना चाहते हैं, पर ये सोच ही गलत है. अगर मैं आपको एक बड़ा कटहल दूं, तो आप उसे एक साथ एक बार में खा सकते हैं, लेकिन अगर उसके छोटे छोटे टुकड़े कर दें, तब खाना आसान हो जाएगा. इसलिए हर 2 किलोमीटर की रेडियस पे SLRM सेंटर होने चाहिए. SLRM सेंटर क्या होता है? सॉलिड एंड लिक्विड रिसोर्स मैनेजमेंट सेंटर. तो हर 2 किलोमीटर पे ये सेंटर होना चाहिए. जी, डिसेंट्रलाइजेशन एक कामयाब तरीका है. साथ ही कचरे को अलग अलग इकट्ठा करना भी बेहद जरूरी है. मिसाल के तौर पर सलून में से सिर्फ 6 तरीके का कचरा निकलता है. वो क्या? महिलाओं के बाल, पुरुषों के बाल, ब्लेड, क्रीम लगे हुए पेपर या टिश्यू, आफ्टर शेव, कॉस्मेटिक्स वगैरह के डिब्बे और कुछ बचा हुआ खाना और फूल वगैरह. हम नहीं चाहते कि ये चीजें बाकी का कचरा ले जा रहे ट्रक में मिलाई जाए. इसके लिए अलग गाड़ी होनी चाहिए. जैसे मुंबई में करीब 2000 सलून्स होंगे. एक गाड़ी सब जगह घूम के ले लेगी. हर इलाके के लिए एक छोटी गाड़ी. हाँ, अलग अलग एरिया के लिए अलग अलग गाड़ियाँ होंगी. हाँ, जी, सिर्फ सलून के लिए. दिन खत्म होने से पहले सब बिक जाएगा. आज की तारीख में दुनिया का सबसे कीमती कचरा है महिलाओं के बाल. 2500 रुपए प्रति किलो. वाह वाह. तो दिन भर का जो कचरा है, दिन खत्म होते होते वो इस्तेमाल भी हो जाएगा अलग अलग इकट्ठा करें तो. तो राज ये है, तरकीब ये है कि शुरुआत से ही मिक्स मत करो. जी, अलग अलग इकट्ठा करो और अलग अलग ही लेकर जाओ. तो आपके पास इसका पूरा प्लान है, मास्टर प्लान है? बिल्कुल है. वाओ वाओ. तो मुझे बताइए कि ये जो आपका मॉडल है, इसमें खर्चा कितना आता है? दिस इज टोटली सेल्फ सस्टेनिंग. देखिए, ये मॉडल अपना खर्च खुद निकाल लेता है. मैं अपने तजुर्बे से कह सकता हूँ कि आपके घर के हर रोज के कचरे से 3 रुपए वसूले जा सकते हैं. मतलब आप अगर मेरा कचरा लेंगे तो आप मुझे 3 रुपए देंगे? उसे 3 रुपयों में बदल सकता हूँ. 3 रुपए में तब्दील कर देंगे, बदल देंगे. और कचरा उठाने का कोई भी चार्ज लिए बिना. तो मुझे बताइए कि अगर मुंबई जैसे शहर की जिम्मेदारी आपको दी जाए कि इसको आप साफ कर दीजिए, तो आपको कितना समय लगेगा, कितना वक्त लगेगा आपको? कम से कम 18 महीने. मतलब 1.5 साल. तो मतलब 1.5 साल में आप मुंबई की काया पलट कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं. So I hope you all have just watched that video. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So one important thing was mentioned in the video. How to just avoid mixing of the waste. What was that? What word they have used for that? Ma'am, हर अलग area के लिए एक अलग गाड़ी लेकर जाएंगे. Today's most you can say important kachra is ladies. Women's hair. For that part, they need one separate gaadi. यही बोला उन्होंने? Yes, ma'am. Yes, ma'am. But अगर हम उनको mix कर देंगे सारे कचरे के साथ, तो what will happen? फिर कचरा ही रहेगा, वो किसी काम ही नहीं आएगा. Yes. So main focus, listen, focus point is to segregate the waste from your home only. It is time consuming, हो सकता है, but if we segregate the waste from our own end, then it will definitely a boon to the environment. Like if you have wet waste, you can keep one bin separately. If you want to put biodegradable waste, then you can have one bin.
इफ यू वांट टू ऐड नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट थ्रू नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट सो यू कैन हैव अनदर बिन इन द किचन सो दैट इज द इम्पोर्टेंट पॉइंट यू जस्ट थ्रो द वेस्ट सिंपली बाय सेग्रीगेटिंग इट नाउ वी हैव फॉर बायोडिग्रेडेबल वेस्ट वी हैव टेक्निक्स लाइक द पर्सन वॉज स्पीकिंग ही वॉज जस्ट शेयरिंग दैट किचन का सारा गार्बेज जो होता है लाइक वेजिटेबल पील दे जस्ट कलेक्ट इट एंड थ्रो बिफोर द एनिमल्स लाइक काउ टेक्स इट एंड शी प्रोड्यूसेस वट एवर द ही स्पोक नाउ एट आर एंड बिकॉज इट इज नॉट पॉसिबल फॉर अस पीपल की गाड़ी आएगी जब तक वो गवर्नमेंट प्लान नहीं बनाएगी तब तक हमारे घरों से वो कचरा ऐसे ही जाता रहेगा उसका एक सिंपल सा सोल्यूशन मैं आपको देना चाह रही हूँ वी कैन डू इट एट आर होम्स ओनली वट इज दैट दैट इज कंपोस्टिंग प्रोसेस This composting process is very simple. If in our homes, vegetable peel nikla, right? You can just make one pit in the ground. एक गड्ढा खोद लीजिए उसको खोदने में कोई मुझे लगता नहीं कि बहुत मुश्किल वाला काम है हमारे घरों में किचन गार्डन भी हम लोग मेंटेन किए हुए हैं आजकल तो कहीं ना कहीं हमारे पास कच्चा एरिया होता है तो यू कैन जस्ट डिग दैट पार्ट घरों में नहीं है तो वी कैन हैव वन बकेट We can take that bucket for utilizing, for putting that biodegradable waste or vegetable waste in that. आप daily का कचरा उसमें डाल दीजिए, right? आपको उसको mixing करनी है. One important point is you have to keep balance. It's not only कि आप green, green, green ही सारा डालते रहें. You have to put some brown part also, like dry leaves होती हैं जो बिल्कुल brown हो जाती हैं. आप सब देखते हैं कि वो leaves गिरती रहती हैं और जब थोड़ा time वो green पड़ी रहती हैं तो अपने आप ड्राई होके वो ब्राउन हो जाती हैं आप सब ने ये विटनेस किया होगा कहीं ना कहीं तो हमें वहां पर एक थोड़ा ध्यान रखना है कि हम उसमें वी कैन जस्ट ऐड स्मॉल अमाउंट ऑफ यू कैन से दिस वन ब्राउन पार्ट एंड स्मॉल पार्ट ऑफ योर वेजिटेबल वेस्ट सो वेजिटेबल वेस्ट विल गिव यू वन कंपोनेंट दैट इज ग्रीन पार्ट जिसमें आपका कंपोनेंट होगा नाइट्रोजन का राइट फॉर एवरी प्लांट देर इज फॉर एवरी यू कैन से जब आप कंपोस्ट तैयार करते हैं या आपके प्लांट्स को रिक्वायरमेंट होती है फॉर दैट वी नीड गुड सोर्स ऑफ नाइट्रोजन इन दोज प्लांट्स राइट तो जो आपका ग्रीन वेजिटेबल पार्ट है इट गिव्स यू नाइट्रोजन कंपोनेंट एंड द ब्राउन पार्ट जो आपका है जो मैं आपको कह रही हूँ कि ड्राई लीव्स बिल्कुल बिल्कुल ब्राउन हो जाए या फिर आप कह सकते हैं कि जो हमारे पास अगर आपको ब्राउन लीव्स नहीं भी कहीं से मिल रही हैं वेस्ट लीव्स नहीं मिल रही हैं तो आपके घरों में सब में कहीं ना कहीं कार्डबोर्ड होते हैं ब्राउन कोई ना कोई पेपर रहता है इट्स आई एम स्पेसिफिकली टेलिंग यू ब्राउन पेपर बिकॉज इट कंटेन्स लिटिल बिट ऑफ कार्बन सो वी हैव टू डू मिक्सिंग ऑफ दिस काइंड ऑफ एक्टिविटी मिक्स कर दिया इनको एंड जस्ट कीप इट असाइड आप 2 महीने के लिए इसको साइड में रख दीजिए थोड़े टाइम के बाद आप देखेंगे कि इट इज कन्वर्टिंग इनटू द कंपोस्ट जिसको उन्होंने ब्लैक गोल्ड बोला है सेम वे जो हम इस तरह से तैयार करते हैं दैट इज आल्सो वन सॉर्ट ऑफ ब्लैक गोल्ड सो हमें कंपोस्ट करते हुए सिर्फ ध्यान रखना है कि हमारा कार्बन नाइट्रोजन का रेशियो जो है वो ठीक रहे वी हैव टू एड वेजिटेबल वेस्ट मोर एंड जो आपका ब्राउन पार्ट है उसका अमाउंट भी 25-35% वी हैव टू एड इट इज इफ इट इज नॉट ब्राउन लीव्स तो यू कैन एड ब्राउन पेपर I am specifically telling you brown paper. It is not white paper with written ink ke saath kuch bhi. So don't add ink paper in the compost pit. That will spoil the compost. Then jo aap vegetable waste dalte hain, the size of particle of that waste, it should be not very like you jaake aapne mixi mein usko ghuma diya aur uske baad usko usme dal diya. No, bilkul fine powder nahi hona chahiye wo. आप उसको थोड़ा जैसे छिलके उतारते हैं सपोज पोटैटो के छिलके उतर रहे होते हैं तो दैट काइंड ऑफ साइज विल वर्क इन द कंपोस्ट पिट जैसे आप कैबेज है तो व्हेन वी जस्ट जो उसके बाद में डंठल रहते होते हैं तो उसको आप थोड़ा थोड़ा चॉप कर दीजिए इट्स नॉट लाइक कि आप फुल फ्लेश डाल देंगे तो वो वर्क करेगा वहां पर तो बेटर है कि आप उसको थोड़ा फाइन कर दीजिए बट नॉट लाइक पाउडर फॉर्म दैट कैन वर्क एंड डेफिनेटली वेन एवर यू आर पुटिंग इट इन एनी पिट और If you are taking any sort of bucket, so you can just put little bit sprinkling of water. And during summer season, sprinkling needs to be more often. But in winters, there is no need of much of the sprinkling.
So that why it is required, because moisture just degrade the content. That is important. And in between there can be there should be air flow. बिल्कुल टाइट करके अगर आप उसको रख देंगे तो उसमें एयर नहीं जाएगी. तो बेटर है कि उसमें थोड़ा, जब आपके पार्टिकल्स जो है साइज ऑफ द वेजिटेबल वेस्ट अगर वो बहुत ज्यादा बारीक नहीं होगा, देन डेफिनेटली एयर फ्लो विल गो इन इन दिस. यू कैन ऑल्सो लाइक इन जब वेन एवर यू गो फॉर द पिट इन द ग्राउंड, देन देर इज नो प्रॉब्लम. एयर सर्कुलेशन वहां हो जाता है आराम से. बट इफ यू आर यूटिलाइजिंग एनी बकेट और कंक्रीट मटीरियल आप कुछ यूज कर रहे हैं, दैट टाइम यू जस्ट बीच बीच में उसको थोड़ा सा हिला दीजिए. नो डाउट थोड़ी स्मेल होगी वहां पर, बट इट्स नॉट कि आप कुछ ज्यादा ही प्रॉब्लम हो जाएगी, ऐसा नहीं होता है. तो दैट कैन बी डन. टेम्परेचर बहुत ज्यादा हीटेड नहीं रहना चाहिए उसमें. यस 55 to 68 बियर्स. एंड डेफिनेटली डाल सकते हैं ना हम, क्या डाल सकते हैं मैम, टी लीव्स जो चाय yes, पत्ती. यस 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 चाय पत्ती डाल सकते हैं. फ्रूट्स के भी जो हम आई जस्ट टेल यू देन प्रोसेसिंग ही पहले देख लेते हैं. एंड आपको इन बिटवीन उसको टर्न करना है. इट्स नॉट एक बार फिक्स कर दिया उसके बाद नहीं हिलाएंगे. वैसे आप नहीं भी हिलाएं, और अगर आप इफ यू आर फ्री ओके नो नीड, मैंने एक बार डाल दिया वेजिटेबल वेस्ट, ऊपर से कवर कर दीजिए. अगर आपने ग्राउंड में किया है तो नहीं भी करेंगे तो इट डजंट मैटर, इट्स जस्ट डिग्रेडेड सेल्फ. बट घर में प्लांट्स लगाए हैं तो हम खाद घर में अपनी खुद की बनाते हैं. यस दैट इज ग्रेट थिंग, दैट इज इम्पोर्टेंट. तो हाउ डू यू प्रिपेयर योर कंपोस्ट मैम, जैसे किचन का वेस्ट या वेजिटेबल और फ्रूट्स का वेस्ट होता है या बाकी वेस्ट होता है. यस दैट दैट एवरीबॉडी नीड्स टू डू दिस एक्टिविटी. इट्स नॉट इफ वन पर्सन इज डूइंग दैट विल नॉट सॉल्व द पर्पस, बट विद आवर स्मॉल स्टेप्स वी कैन डू वंडर्स. So for that, every person, like if there are, this time, if 150 participants are there, everyone starts doing it at home. So definitely, जो आप municipality के कचरे में डाल रहे हैं सामान, जो solid waste आप उधर भेज रहे हैं, mix करके, with non-biodegradable and dry and wet waste करके, so that is spoiling the environment. So better to do it at your home only. What we can do, just simply, आप segregate कर दीजिए. एंड उस वेस्ट को आप अपनी पिट में डाल दीजिए. तो दैट कैन एक्टिविटी कैन बी डन. एंड बास्केट बकेट होगी तो साइज तो बकेट के साइज का है, बट अगर पिट या आपने कोई कवर बनाया है तो साइज मे वेरी, लेंथ कोई भी रख सकते हैं बट ज्यादा हाइट नहीं होनी चाहिए उसकी, और बहुत चौड़े उसमें भी आप इसको ना करें. प्लांट्स भी बहुत अच्छे ग्रो करते हैं. यस दैट्स व्हाई ही टोल्ड दैट इज ब्लैक गोल्ड राइट. नाउ दिस इज वन प्रोसेस कि आप कंपोस्ट करेंगे और उसमें आप अपनी घर की जो ग्रास है अगर आपने उसको कटिंग की है उसको आप बीच में ऐड कर सकते हैं. कोई फूड क्रॉप्स जो भी आपकी उसका बचा हुआ स्क्रैप है यू कैन ऐड देयर. लीव्स जो ड्राई लीव्स है वी कैन ऐड इन देयर. गार्डन में ट्रिमिंग करते हैं हम, लीव्स गिरती हैं थोड़ा सा ड्राई करने के बाद वी कैन ऑल्सो ऐड देयर. एंड जो भी आपके किचन से वेजिटेबल वेस्ट निकल रहा है, लाइक अभी ये बोल रहे थे कि सब मटेरियल हम उसमें डाल सकते हैं. टी लीव्स यस यू कैन ऐड टी लीव्स. आप चाय पत्ती का यूज कर सकते हैं. जब चाय बनाते हैं तो डेफिनेटली वी फिल्टर द टी, वी जस्ट सिंपली लिटिल बिट वॉश इट बिकॉज उसमें मिल्क प्रोडक्ट रहता है. डेयरी प्रोडक्ट अगर होंगे तो वो उसको खराब कर सकते हैं. तो बैक्टीरियल वहां पर बैक्टीरिया या फंगस भी लग जाती है. तो बेटर टू जस्ट अवॉइड पुटिंग डेयरी प्रोडक्ट इन दिस. एग शेल्स वी कैन ऐड राइट, बट एग शेल्स नीड टू बी वॉश प्रॉपरली. पहले से उसको वॉश अच्छे से किया होना चाहिए, अदरवाइज फंगस लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं. देन फ्रूट्स, एनी टाइप ऑफ फ्रूट्स यू कैन ऐड इन कंपोस्टिंग. लाइक सिट्रस फ्रूट को यू जस्ट लिटिल बिट अवॉइड सिट्रस फ्रूट. इट्स नॉट लाइक यू कैन नॉट ऐड दैट, यू कैन ऐड बट द अमाउंट नीड्स टू बी लिटिल लो फॉर सिट्रस फ्रूट पील ऑफ. Then rest of every item you can add except dairy and citrus fruit को थोड़ा सा ध्यान रखते हुए we can add in the pit. So after 2 months times it can be converted into compost which is very good for plants growth. Like this girl is telling that this particular compost like आज की दिनों में trend है. Everybody is running before the वर्मी compost चाहिए हमें, वर्मी compost चाहिए right. और जो वर्मी कंपोस्ट है दैट इज व्हाई इट इज बेनिफिशियल बिकॉज इट इज प्योरली ब्लैक गोल्ड इट इज नोन एज एंड गुड फॉर द ग्रोथ ऑफ द प्लांट्स.
and no chance of bacterial infections also. So that is important. There is one I have not practiced one another method, that is compost ka. Ek to aapne isko seedhe se hi band kiya aur cover karke rakh diya and it will be prepared. The other is if you want the process to be little faster, right? Another is ki you have taken it in a bucket and you just pour like 20 liters bucket agar aapke paas hai, so you can just pour one small bowl of curd on it and mix it well. So that will also convert bacterial bacterial microorganisms growth activity hai wo increase ho jayegi. So for that you can also take this benefit. The another is compost. Sab kuch yahi use karna hai, but we can utilize the worms. These are known as red worms. It's not available everywhere. Like during rainy season, you might have seen worms roaming on, moving on the roads. Bhi sometimes bahar aa jate hain ya soil se bahar aa jate hain. So those are not the specific worms which can be we utilize for the composting process, but these red worms they are available in the labs also. And if someone is doing this activity on a large scale, they just provide worms in small amount to for just using it for the composting process. So these worms are the best part. They just take food jo aapka waste hai उसको ईट करते हैं एंड जितना इनका वेट होता है, एक वर्म का जितना वेट होता है, हाफ ऑफ द वेट ऑफ द फूड दे कैन ईट पर डे. एंड जितना वो फूड खाते जाएंगे उतना ही एक्सक्रीटा निकलता जाएगा. एंड दैट एक्सक्रीटा इज बेसिकली द वर्मी कंपोस्ट विच इज आल्सो वेरी गुड फॉर द प्लांट्स. तो वी कैन डू दिस प्रैक्टिस एंड हेयर वन पर्सन इज खजूरिया करके हैं उनका नाम, रघुनंदन खजूरिया. He is running that plant in Akhnoor side, and he is like supplying worms to municipal corporation also. They recycle, the cycle of worms is 3 times in a year, because inki growth bahut hoti hai, replicate hote rehte hain aur inki reproduction hoti rehti hai. So they produce it and they sell it, and they are not like bahut saste nahi hai. It's around 600 or 700 rupees per kg. Right, so this is the process of vermicomposting. आपने जो food item, food जो भी garbage लिया, you have to just add worms in that, mix that, and it is a faster process as compared to simple composting. It converts into, it will be convert waste will be converted into the compost, and that you can utilize in your garden. One thing you have to remember that whenever you think that the compost is ready, black, dark black color आपको दिखाई देना शुरू हो जाता है. There should not be any foul smell in that. अर्दी स्मेल रहती है जब आपका बन जाता है. अगर उसमें से फाउल स्मेल आ रही है, समवेयर इट इज नॉट फुलफिल्ड फुल्ली प्रिपेयर्ड. सो बेटर टू कीप इट फॉर 4-5 days मोर एंड यू कैन यूटिलाइज आफ्टर दैट. सो दिस इज द प्रोसेस वेयर वी कैन जस्ट यूज आर किचन वेस्ट और वेजिटेबल वेस्ट इन आर गार्डन. द वर्मी कंपोस्ट इज नॉट लाइक यू कैन गेट वर्म्स ईजिली. सो बेटर just go for the simple composting process. That will also serve the purpose, and we can waste solid waste specifically from our home at our own level. You need not to go anywhere. The person who was just telling the story, the video starts like you can just show see it on the any YouTube channel. Satyamev Jayate kar Jayate 18 I don't know name to sorry date mujhe yaad nahi hai. बट कंपोस्टिंग के नाम से आप डालेंगे तो इट्स 1 आवर प्रोग्राम. एंड इफ यू रिमेम्बर दिल्ली में या मेट्रो सिटीज में वी हैव लोड्स एंड लोड्स ऑफ गार्बेज एंड द मेजर प्रॉब्लम इज देर इज नो सेग्रीगेशन. दिस इज अ मेजर इशू. एंड गवर्नमेंट इट्स नॉट लाइक गवर्नमेंट इज नॉट सप्लाइंग नॉट मैनेजिंग द वेस्ट. गवर्नमेंट इज ट्राइंग हार्ड टू मैनेज द वेस्ट बट दे आर स्पेंडिंग लोड्स एंड लोड्स ऑफ मनी. एंड जस्ट कंसिडर द मनी स्पेंट ऑन वेस्टिंग द managing the waste is only coming from our taxes. So better don't go for those kind of activities. And the machines they are utilizing, on and off the machines just out of function, because unme itna waste jab jayega to definitely it will be creating problem for the machines also. So wo jo itni machinery, heavy machinery paise ke sath aa rahi hai aur uske badle hum apne gharon pe aise kaam kar sakte hain, to
विच वन टू बी अडॉप्टेड, पैसा खर्च करके और टाइम वेस्ट करके या फिर अपने घरों पे भी हम स्मॉल लेवल पे इस चीज को कर सकते हैं। यस घर पे भी या ऐसे भी फंक्शंस में भी जो मैम जो खाना वगैरह इतना वेस्ट होता है उसको भी हम कर सकते हैं ना इसमें। यस यस एनी लेफ्ट ओवर फूड यू कैन ऐड। द पॉइंट इज फर्स्ट थिंग आई जस्ट वांट टू से यू शुड नॉट वेस्ट फूड। यस मैम, जितना आपको रिक्वायर है आप अपनी प्लेट में उतना ही ले। फंक्शंस में बहुत वेस्ट होता है शादियों में। यस दैट शुड आल्सो बी रिड्यूस्ड एंड यू शुड टेक केयर ऑफ दीस थिंग्स। आर मैम जैसे वर्शिप में जैसे बहुत सारे फ्लावर्स और बहुत सारे इन सब चीजों का यूज होता है तो वो फ्लावर्स भी तो उसका भी तो ये वेस्ट। दैट कैन आल्सो बी बट इट इज नॉट कमिंग आउट फ्रॉम आवर होम्स, दैट इज द थिंग, दैट इज फ्रॉम द टेंपल्स। तो इन टेंपल्स दे कैन यूटिलाइज दिस काइंड ऑफ एक्टिविटी ऑन लार्ज स्केल। अगर कोई कहीं पे भी जिस तरह से भी फूड्स रिवर्स में डाल के हम उनको पॉल्यूट करते हैं, इससे अच्छा हम उनको वो करते हैं घर से। यस वी शुड डू दिस काइंड ऑफ एक्टिविटी एट आवर होम, दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट, राइट। सो विदाउट टेकिंग मच ऑफ योर टाइम फ्रॉम माई साइड इट इज ओके, इफ एनीबडी हैज एनी सॉर्ट ऑफ क्वेरी दे कैन। Yes, students. मैम ये जो हम कंपोस्टिंग करते हैं हम लोग वन टाइम इसमें सारा वेस्ट डालते हैं या फॉर टू मंथ्स वी हैव टू रेगुलरली ऐड द मटेरियल्स? नहीं आप स्टार्ट कीजिए, लाइक अगर आप घर में सपोज आप पिट बना रहे हैं राइट तो आप स्टार्ट कर दीजिए, वो डिग्रेड होता जाता है, डाउन होता जाता है, वो वन थर्ड रह जाता है अपना सिर्फ। तो जब वो आपको लगे कि यस इट इज फिल्ड फ्रॉम माई साइड तो यू कैन जस्ट उसको एक्टिवेट कर दीजिए, बंद कर दीजिए और बीच में एक आधी बार उसको बस हिला दीजिए। बट अगर आपको लगता है कि आप उसको सेव कर सकते हैं या आप थोड़ा टाइम इकट्ठा करना चाह रहे हैं तो दैट इज अनदर पॉइंट। बट अगर हम साइड साथ साथ डाल दें, आपको लगता है कि आपके घर से वेस्ट इतना निकलता है कि वो 3-4 डेज में बकेट ही भूरी फिल हो जाएगी, यू कैन डू इट, नो इश्यूज, राइट। तो अगर वन वीक भी लगता है तो देर इज नो इशू, यू कैन डू इट। यस ओके मैम। यस तो आज आप सभी स्टार्ट करेंगे थोड़ा थोड़ा ये एक्ट करना। अर्थ डे इज नॉट ओनली मेंट फॉर सेलिब्रेटिंग इट, इट इज फॉर एक्शन। यू हैव टू रिस्टोर योर अर्थ बिकॉज नाउ दीज डेज इफ कोरोना की बात कर लें तो कोरोना इज स्प्रेडिंग लाइक एनीथिंग एंड वी पीपल आर आल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, राइट। सो वी हैव यस Yes, yes, अगर yes, अगर पिट नहीं बनानी हो तो किसी बकेट वगैरह में भी हम कर सकते हैं। यस यस वेरी नाइसली मैम, यू कैन टेक बकेट, यू कैन ऐड इन दैट, यू कैन डू वन एक्टिविटी बकेट के नीचे अगर आप थोड़े से होल कर दें जी, अगर आपकी कोई टूटी हुई है सपोज तो यू कैन जस्ट मेक स्मॉल होल्स इन स्मॉल होल्स। तो व्हाट हैपेंस उसके नीचे भी आपको ये कंटेनर रख दीजिए क्योंकि जब आप इसको फिल करते हैं सम लिक्विड कम्स आउट फ्रॉम इट। अच्छा तो जो दैट लिक्विड इज आल्सो हेल्पफुल फॉर द प्लांट्स, ओके यू कैन आल्सो यूटिलाइज दैट आल्सो। एंड बकेट में आप उसको कवर करके बस मिक्स आपका ठीक होना चाहिए कि ये नहीं है कि सिर्फ आपने सारा का सारा ब्राउन डाल दें कि मैं लीव्स डाल देती हूँ और इट विल वर्क, नो। तो जस्ट बैलेंस होना चाहिए कि जो लीव्स हैं वो 1/3 ही हो तो ज्यादा अच्छा है और जो आपका वेजिटेबल वेस्ट है दैट नीड्स टू बी मोर। ओके एक्सक्यूज मी मैम। Yes, मैम आपने कहा था कि हम डेयरी प्रोडक्ट्स नहीं यूज नहीं करते कंपोजिंग के टाइम पे, बट आपने कहा हम कर्ड यूज करते हैं, बट कर्ड भी तो डेयरी प्रोडक्ट है। हाँ यस, जो आपकी कर्ड है इट कंटेन्स गुड बैक्टीरिया, ये तो आपने पढ़ा होगा। यस मैम, बट इट इज आई आल्सो सेड दैट आई हैव नॉट प्रैक्टिस इट एट माय होम, राइट। सो आई विल डू ट्रायल विद दैट बिकॉज आई हैव रेड द पेपर्स ऑन दिस that with the help of curd we can also activator ki tarah kaam karega wo, it will just activate the processing, so that we can do on small level. I will try it first then I can say it with guarantee yes this we can do, but dairy product mein they contain good bacteria, but aap dekh lijiye agar aap doodh ko rakhte hain milk product koi bhi aur except agar curd ki baat kar rahe ho to milk product mein foul smell aani shuru ho jati hai, but yes, curd remains for longer, right? Yes. So that is the difference. So I will try it first, then I can be surely say that yes it will work. Okay ma'am, thank you. Yes. हम इन चीजों के साथ cow dung को भी mix करते हैं ना?
Yes, we can do, but at home we cannot get cow dung. So just for the easy access, we can say that if we add this vegetable waste, then it also works, no issues. But on large scale, if you are doing, and if cow dung is available, but that cow dung is not direct, अभी जैसे वो कर रहे थे उसका यूज, बिकॉज इट कंटेन्स मिथेन जो आपका गीला होगा. इफ इट इज ड्राइड, जैसे आप घरों में देसी खाद मंगवाते हो जिसको आप गोबर की खाद बोलते हो, तो ड्राई होगी, अगर वो ड्राई होगी देन वी कैन एड इन दिस कंपोस्ट लिटिल बिट, राइट? यस, दैट दैट विल वर्क, बट यस नॉट कि आप गीला गोबर डाल देंगे देन इट विल वर्क, नो. यस मैम, सूखा होगा. यस, थैंक यू फॉर रिमाइंडिंग. Yes. Anyone else? Okay, Suman ma'am. Okay, thank you, Monica ma'am. It was very informative. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. मुझे भी काफी कुछ पता चल गया. You are aware of all these things. Thank you. Yes, I hope we should move further. Yes, yes, yes. Yes, Muskan. Thank you, ma'am, for guiding us. Now it's time for an official vote of thanks. For this, I will call Nitika Gupta to present a formal vote of thanks on behalf of Meyer College of Education. Nitika Gupta. Good afternoon, everyone. I would like to thank our Honorable Principal and Director, Meyer College of Education, Dr. Adit Gupta, in his absence. His guidance has always encouraged us. I thank him for his continuous support. I extend my thanks to HOD of PG Department, Dr. Mooldat Sharma, and HOD of UG Department, Dr. Rohanika Sharma, and Deputy HOD of UG and PG Department for gracing the function. I further extend my thanks to the resource person, Dr. Monica Bajaj, Deputy HOD of UG Department, for her deliberation on celebration of Earth Day. She oriented us nicely about biodegradable and non-biodegradable solid waste management. Thank you, ma'am. I further thank to all the faculty members and students of Meyer College of Education who participated nicely in the program. I would like to thank Muskan Sharma who conducted the program nicely. I would also like to thank all those who are directly or indirectly involved in the program. Thanks, one and all. Thank you, Nikita. Thank you, ma'am. So thank you all. Okay, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.